ओ चल के देखते हैं। शुरू से तो सर यहाँ से आई थी, यहाँ से ऊपर से दर्द जाके नीचे उतर गया है। नहीं, ऊपर में नहीं आया था, यहाँ से शुरू यहाँ हुआ से शुरू हुआ। हाँ जी, हाँ। यहाँ से आने के बाद पूरा आ नीचे गया। पिंडली में, और ये हाँ जी, ये देखिए, ये दबते ही कैनाल का मुंह नैरो हो गया, छोटा हो गया, और यहाँ से नर्व सप्लाई जो निकल रही है वो नीचे तक पैर में झंझनाहट कर रही है, दर्द कर रही है। हाँ जी। एक अलाइनमेंट करते हैं मैम, अलाइनमेंट करके अपन देखते हैं। फ्री सांस लेंगे, आराम से सर। डोंट वरी, छोड़ेंगे, रिलैक्स। फ्री छोड़ेंगे, रिलैक्स। सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे, पैर हल्का करेंगे, रिलैक्स, सांस लेंगे, फ्री छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स। उल्टा लेटेंगे, देखो। इधर टर्न करेंगे मेरी तरफ, लंबा करेंगे, डरिए मत, इसको मोड़ के लाइए, ढीला छोड़ दीजिए शरीर, हल्का करेंगे, हल्का करेंगे फिर, बस हल्का, आप डरिए मत, फ्री रखिए, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, हाथ, हाँ ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स, सांस लेंगे, लूज करेंगे मैम, लूज, रिलैक्स, चल के देखते हैं। कोई पेशेंट मेरे पास 4 बार आता था, मेरे घर वाले मुझे खाना नहीं देते। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल फ्री छोड़ेंगे, बहुत टाइट है। हाँ ये तो बहुत है चक्कर। कोई बात नहीं सर ये है ना, मगर पीछे से बहुत ये वाली यहाँ मेरे हाथ पे हाथ लॉक करेंगे, एल्बो टच करेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे। अब कैसा लग रहा है साइड?